हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ वेज कटलेट की रेसिपी शेयर करूंगी। यहाँ मैंने तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने क्या क्या सामान लिया है। यहाँ पे ये आलू है, इसे मैंने हाथों से मैश करके रख लिया है। और यहाँ पे एक प्याज है, एक शिमला मिर्च है, धनिया है, मिर्च है, और ये अरे फूल गोभी है, ये एक गाजर है बड़ी सी, और ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है, इसे कद्दूकस कर लिया है। और ये धनिया है, सूखी धनिया का पाउडर है, ये मिर्च है, गरम मसाला, और ये थोड़ा सा पोहा है, नमक। और यहाँ पे है मैंने सौंफ और धनिया को भून के इसको क्रश करके रख लिया है। और ये यहाँ पे है आधा नींबू का रस। और यहाँ पे जिसमें बनाऊंगी ये है मैदा, इसका घोल से हम इसको बनाएंगे। और ये है ब्रेड क्रम, इसे भी इस पे लपेट के फिर बना देंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम यहाँ पे डाल देंगे हींग, और फिर डालेंगे इसमें हम पहले सब्जियां डाल लेंगे। तो ये फूल गोभी, इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है। और ये है गाजर, ये एक प्याज है, बड़ी प्याज है ये, इसे भी मैं डाल लूँगी। ये शिमला मिर्च है, और ये है मिर्ची, इसे भी डाल लूँगी मैं। और इन सब पे अब मैं मसाले डालूँगी। तो सबसे पहले मैं डालूँगी ये सौंफ और धनिया का जो मैंने पीस के रखा हुआ है, इसको ये बिल्कुल दरदरा पीसना है। ये थोड़ी सी धनिया है, इसे ज़्यादा नहीं लेंगे, सिर्फ 1 चम्मच ऐसे ही लेंगे बस। और ये है लाल मिर्च, इसे पूरा डाल दूंगी मैं क्योंकि तीखापन ज़्यादा अच्छा है। और ये 2 चम्मच गरम मसाला है, इसे भी मैं सारा डाल दूंगी। और ये डाल दूंगी मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट है, ये आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। और इन सबको पकड़ने के लिए मैं इसमें डालूंगी ये पोहा है, इसे भी मैं डाल लूँगी। आप इसमें ब्रेड भी डाल सकते हैं, सूजी भी, और जो मैदा भी डाल सकते हैं। और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। और बहुत सारा हम इसमें डालेंगे धनिया, सारा ही डाल लेंगे। और ये आधा जो नींबू लिया था इसे भी मैं ऊपर से डाल लूँगी। और इन सबको मैं अब मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, ये देखो मैंने सब इसमें जितनी सब्जी थी सब मिला ली है, और उसका पेस्ट अच्छे से बन गया है, मिक्स भी हो गया है। तो अब मैं इसे कटलेट का एक आकार देती हूँ। तो हम लोग ऐसे एक लेंगे और इसको ऐसे करते जाएंगे। ये देखिए, ऐसे बना के सारे रख लेंगे। आप अपने को साइज का गोल भी दे सकते हैं, इसका कटर भी आता है फ्रेंड्स, वो भी ले सकते हैं, पर हाथ से ही सही है, बना लेंगे जल्दी से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखो मैंने बना लिए हैं। अब मैं इनको क्या करूँगी, ये जो घोल है इसमें डिप करके, और फिर इसमें ब्रेड क्रम्ब है, इसमें लपेट के फिर तल लेंगे। तो ये सबसे पहले मैं एक उठाती हूँ और इसको ऐसे ही घोल कर लेंगे हाथों से अपने। आप इसकी जगह पे मैदा भी यूज़ कर सकते हैं, और बेसन भी यूज़ कर सकते हैं, या चावल का आटा हो तो भी यूज़ कर सकते हैं। और ये ब्रेड क्रम्ब है, इसको ऐसे लेंगे और इस पर डालते हुए जाएंगे ऐसे, और इस पर अच्छे से लपेट देंगे इसको, पूरा इसको कवर कर देंगे ताकि अच्छे से करारापन लेने के लिए पूरा अच्छे से हो जाए। ये देखो फ्रेंड्स, इसको कवर कर दिया है ब्रेड क्रम्ब से। इसी तरह से मैं सारे को ऐसे ही बना लूँगी, और फिर हम इसको बहुत जल्दी से इसको तल लेंगे। और ये बन जाएगा। गरम है तो अब इसे हम फ्राई करेंगे, मतलब डीप फ्राई करेंगे। तो इसे मैंने इसे आराम से डालना है। एक और डाल दूँगी।
अब इसे एक तरफ से हम पकने देंगे। जब एक तरफ से पक जाएगा तो हम इसे पलट देंगे फ्रेंड्स। चलो फिर एक तरफ से और पलट देते हैं फ्रेंड्स। ये देखो एक तरफ से पक चुका है, देखो कितना अच्छा कलर आया है। और इसे भी आराम से, ये देखो फ्रेंड्स मैंने सारे पलट दिए हैं और ये कितने अच्छे से पक गए हैं, सब जगह से पक चुके हैं। तो इसी तरह से आपको पकाना है फ्रेंड्स। ये देखो सब ये पक चुके हैं, तो अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। आराम से बिल्कुल इसे निकालना है। ये देखिए कितने अच्छे कलर आए हैं फ्रेंड्स। ये देखिए सारे कटलेट बन गए हैं। आप इसे हरी चटनी के साथ और ये लाल चटनी के साथ ले सकते हैं। ये कितने अच्छे दिख रहे हैं बनने, करारे से भी हैं। ये देखो कितना करारापन है। तो फ्रेंड्स आप भी अपने घर में इसी तरीके से बनाइए और खाइए और बताइए कैसे बना है। तो फ्रेंड्स अगली बार फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। थैंक यू दोस्तों।